बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ, ये फ़िलिप्स की सिटी स्कैन मशीन है। फ़िलिप्स की ये है ब्रिलियंस 16 स्लाइस। ये देखें, अभी गेंट्री हमने ऑन की हुई है। वो देखें, वहाँ से पावर आ रही है, लेकिन ये जो इसकी इस जगह पे ना पावर नहीं आ रही। ठीक है, तो अभी हमने गेंट्री खोली है, देखें ये ऊपर जा रही है। ये देखें, अब इसमें फॉल्ट ये आ रहा है कि गेंट्री यहाँ से ऑन है सारा। ठीक है, यहाँ देखिए ये आपको एलईडी शो हो रही है। ये देखें, इसी तरह आपको यहाँ पे भी शो हो रही है, इस जगह पे। ये देखें, ठीक है। इसके अलावा ये देखिए, यहाँ पर भी आपको एलईडी शो हो रही है। अब होना ये यहाँ पे भी, ठीक है। अब इसमें जो मसला आ रहा है ना, अब इसमें जो मसला आ रहा है वो ये आ रहा है कि ये जो इसकी एलईडी है ना, ये बंद है। ठीक है, ये वाली सही है। अब होता क्या है कि जब ये मशीन हम ऑन करते हैं तो मशीन जो है वो घंटे को मुकम्मल ऑन नहीं होने दे रही, और इसकी वजह से ये टेबल काउंट, पेशेंट काउंट दिखाएँ। ठीक है, पेशेंट काउंट दिखाएँ, लेकिन इसमें भी एलईडीज़ को ग्लो हो रही है, पावर आ रही है। ठीक है, लेकिन ये ऑपरेट नहीं हो पा रहा। तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि इसको अगर हमने ऑपरेट करवाना हो, इस टेबल को मैनुअली ऑपरेट करवाना हो, अगर घंटी आपकी ऑफ भी हो जाए तो वो कैसे होती है। आपको मेरे साथ आए, यहाँ पे आए तो ये देखें, ये आपके पास एक की लगी हुई है। ठीक है, इस पर लगाएं ज़रा, ये की लगी हुई है। ठीक है, इस पर आप देखो तो ऊपर लिखा हुआ है नॉर्मल, नीचे लिखा हुआ है सर्विस। ठीक है, इसको हम पहले करते हैं, एक मिनट, यहाँ से इधर नीचे ना, इस जगह पे लिखा हुआ है गेंट्री रीबूट लिखा हुआ है। अभी आप फ्रंट से लगाएं ज़रा। यहाँ से मैं गेंट्री को ऑफ़ कर रहा हूँ, ये प्रेस करने पे ना, ये देखें अभी गेंट्री ऑफ हो गया है। अभी आवाज़ नहीं आ रही ना आपके पास। ठीक है, अब यहाँ पर ये जो नॉब्स है ना, यहाँ पर आपने क्या करना है कि ये लिखा हुआ है पीटी एंड टिल्ट पावर सप्लाई। पीटी से बनता है पेशेंट टेबल, जो कि वो हमने खोला हुआ है। ठीक है, दिखाया उसमें, ये जो हमने खोला हुआ है ना पेशेंट टेबल, इसको मैनुअली ऑपरेट करवाने के लिए सबसे पहले आपको ये की जो है ना, ये आपको लानी पड़ेगी सर्विस पे। ठीक है, ठीक है, और उसके बाद आपने ये वाली, ये देखें इधर लगाएं, ये वाली नॉब जो है पेशेंट टेबल एंड टिल्ट पावर सप्लाई, इसको कर देना है ऑन। ठीक है, अब यहाँ से देखें सारी सप्लाई, उधर से दिखाएं जरा गेंट्री। अभी आपकी गेंट्री कम्प्लीटली ऑफ हो गई है। ठीक है, ये देखें यहाँ पर कोई भी पावर नहीं आ रही। किस लिए किस लिए हमने ऑफ किया है, ताकि हम इसको सर्विस में लेके जाएं और हम इसको मैनुअली ऑपरेट करवाएं। ठीक है, यहाँ पर आप पेशेंट काउंट देखें तो ये भी आपका ऑफ हो गया। ठीक है, ठीक है, अभी हमने क्या करना है, वहाँ से हमने कर दिया है, वो जो रीबूट वाला बटन हमने प्रेस किया था ना, इसको हम दोबारा प्रेस करेंगे। ठीक है, अब ये घंटी ऑन हो जाएगी। आप उधर फ्रंट से चेक करवाएं, घंटी आप उधर करो, घंटी की तरफ। ये देखिए, अभी मैं इसको ऑन कर रहा हूँ। ठीक है, ये देखिए अभी मैं ऑन कर रहा हूँ, हो गई ऑन। ठीक है, ऑन हो गई है। और अभी आप इधर आ जाएं। अभी हमने इसको मैनुअली ऑपरेट करवाना है। ठीक है, इसको हमने मैनुअली ऑपरेट करवाना है। तो ये नीचे आप थोड़ा इस जगह पे ना, इस जगह पे इसकी सप्लाई लगी हुई है, जो हम इसको मैनुअली क्या करेंगे, ऑपरेट करवाएंगे। ठीक है, इस जगह पे ये देखें, ये बटन मैंने ऑन कर दिया है। ये देखिए, ये नीचे लाइट ऑन हुई है, ये लाइट ऑन हुई है, नज़र आ रही है इसमें। अभी देखें लाइट ऑफ हो जाएगी। ये अभी लाइट ऑफ है। ये यहाँ से मैंने लाइट, ये देखें, ये मैंने लाइट ऑन कर दी। अब इसके साथ ही दो बटन लगे हुए हैं। ठीक है, इन बटन को मैं प्रेस करूँगा, देखें टेबल की पोजीशन दिखाएं मेरा, टेबल की पोजीशन दिखाएं, टेबल की। ठीक है, ये देखें डाउन हो रहा है ना, ये भी मैनुअली हो रहा है। ठीक है, ठीक है, तो इसको मैनुअली डाउन करने का प्रोसीजर हो रही है, तो सर्विस पे जाके इसको इनेबल करना पड़ता है, ये बाईपास करके। ठीक है, ये हो गया। अभी अगर आपने अप करना है, दो ही बटन है। ठीक है, एक से ये अप जाएगा, एक से डाउन आएगा। ठीक है, अब दूसरा प्रेस करना देगा, ये ऊपर जाएगा, जा रहा है ऊपर। ठीक है, एक बार मुझे टॉप पे लेके आने देना। ये यहाँ पे अभी आप इधर आए,
इसके अलावा वही अभी इसमें अगर इस पर हम यहाँ पे देखें ना, ये पावर सप्लाई लगी है इसकी, ठीक है, ये भी पावर सप्लाई है और ये भी पावर सप्लाई है। इसके अलावा 2 ही बोर्ड हैं, दोनों ऑन हो रहे हैं, ठीक है, ठीक है। और यहाँ पे आए अभी, मैंने जैसे पहले ही बताया आपको ना कि फिलिप्स की मशीन है, ठीक है, फिलिप्स की। अब मैं आपको एक निशानी बताता हूँ, जब भी आप गेंट्री खोलोगे ना, गेंट्री खोलोगे, लेकिन मैं इसको वहाँ से ऑफ कर देता हूँ। यहाँ पर देखो सप्लाई ऑफ कर दी है मैंने, इस अब यहाँ से दोबारा उसी पोजीशन में लेके जाएंगे, ठीक है। इसको हम लेके जाएंगे दोबारा से, पहले एक मिनट यहाँ से करेंगे रीबूट, ये ऑफ हो जाएगी, ऑफ हो गई है। इसको अपनी ओरिजिनल पोजीशन में, और इसको हम यहाँ से ले जाएंगे नॉर्मल पोजीशन में, ठीक है। गेंट्री के अच्छा सबसे पहले जो 3 फेज़ आ रहे हैं वो इस जगह पे आ रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये देखो लिखो F353, F352 और F351। जब भी इलेक्ट्रॉनिक्स में F का वर्ड आता है तो इसका मतलब है यहाँ पर फ्यूज़ लगे हुए हैं, ठीक है। अब मैं आपको प्रैक्टिकल चेक करवाता हूँ, ज़रा चेक करें, ठीक है। इसको मैं नीचे की तरफ पुश करूँगा, ये देखें फ्यूज़ नज़र आ रहे हैं आपको, ये फ्यूज़ लगे हुए हैं, ठीक है। ये मैं इसको क्लोज़ कर रहा हूँ, ये क्लोज़ हो गए, ठीक है। इसी तरह आप इनको भी देखोगे ना, इन्हीं में भी फ्यूज़ लगे हुए हैं, ठीक है। मैं एक क्विक करके दिखाता हूँ आपको, ये देखें, ठीक है, ये फ्यूज़ लगे हुए, ठीक है। जिधर भी F लिखा हो ना, उसका मतलब क्या होगा कि यहाँ पर फ्यूज़ हैं, ये सारे, ये भी फ्यूज़ हैं, ठीक है। ये देखें इधर हैं, ये भी फ्यूज़ है, ठीक है। इनके नीचे भी फ्यूज़ लगे हुए, ठीक है, इनके नीचे। तो आपकी जो पावर से रिलेटेड, पावर जो जहाँ की गेंट्री पे इन हो रही है वो यहाँ से हो रही है, ठीक है। इसके बाद ये इसका एक बोर्ड है, ठीक है, फिलिप्स वालों का। ये देखें हाई वोल्टेज, ये जगह पे ये इसका लिखा हुआ है, नज़र आ रहा है नाम वगैरह, ठीक है। अच्छा, जब आपने गेंट्री खोल ली ना, अब आपको इसका पता नहीं है कि कौन से कंपोनेंट क्या काम कर रहे थे, ठीक है। सबसे पहले देखें जो इस साइड कर्व की सूरत में बना होगा ना, कर्व की सूरत में, एक्सरे में तो जब हम ट्यूब हेड देखते हैं या डिटेक्टर या कैसेट वगैरह देखते हैं, वो तो हम मैनुअली सेट करते हैं बत्ती में, ठीक है। इसमें क्या होता है, गेंट्री के अंदर ही होता है। तो ये जो कर्व हुआ ना फिलिप्स का, ठीक है, फिलिप्स का डिटेक्टर बेसिकली इसी तरह होता है, ये इसका डिटेक्टर है, ठीक है। अब जब डिटेक्टर अगर ये लगा तो इसके बिल्कुल अपोजिट साइड पे क्या चीज़ होगी, एक्सरे सोर्स। तो एक्सरे सोर्स क्या है, ट्यूब हेड, ठीक है, यहाँ पर ट्यूब हेड है करीबन, ठीक है, यहाँ पर ट्यूब हेड है ये वाला, ठीक है। ये सोर्स है जो हमारे एक्सरे जनरेट कर रहा है। अब एक्सरे ट्यूब हेड जो जनरेट कर रहा है, इसके पास वोल्टेज कहाँ से आएंगे, HV जो हमारा वो होता है, HV टैंक होता है, लेकिन इसमें आपको कहीं पे HV टैंक नजर नहीं आ रहा। अब यहाँ पर ना क्या होता है, तुशिबा में उसमें तो HV टैंक होता है। यहाँ पर फिलिप्स वालों ने क्या किया हुआ है कि इन्होंने ये देखो ये लिखा हुआ है कैथोड पावर मॉड्यूल, ठीक है, कैथोड पावर मॉड्यूल, आराम ये कैथोड पावर मॉड्यूल, ठीक है। तो जो कैथोड की पावर जनरेट कर रहा है वो ये वाला मॉड्यूल कर रहा है। और यहाँ पर आप आए देखें, यहाँ पे एनोड पावर मॉड्यूल। तो इन्होंने क्या किया है कि जो HV जनरेटर है ना, उसको 2 हिस्सों में डिवाइड कर दिया है। कैथोड के लिए जो सप्लाई जनरेट करेगा वो उसका अलग मॉड्यूल है, और जो एनोड के लिए करेगा वो उसका अलग मॉड्यूल है। ये इसका ट्यूब हेड हो गया है, ठीक है। बाकी आपको मतलब यही इससे वो चीज़ें होती हैं। बाकी इसका कूलिंग सिस्टम जो होगा वो यहाँ पर है, ये देखिए यहाँ पे ट्यूब हेड को कूल करने के लिए, ठीक है। बाकी इसमें एक्स्ट्रा जो भी मतलब हीट जनरेट होती है ना, वो कूल करने के लिए ये सिस्टम है, ठीक है। तो ये मतलब यही चीज़ें होती हैं जो आपको पता होना चाहिए कि HV जनरेटर कौन सा है, या आपका ट्यूब हेड कौन सा है, डिटेक्टर कौन सा है। बेसिकली इन्हीं में फॉल्ट्स आते हैं, ठीक है। और ये इसका प्रेशर काउच है, ठीक है।